दोस्तों अभी हमें बनारस के बटुक भैरव मंदिर में, जहां पर हर साल की तरह इस साल भी भव्य हरियाली श्रृंगार एवं जल विहार श्रृंगार हो रहा है। तो आइए आपको लेके चलते हैं अंदर और बाबा के दर्शन कराते हैं और श्रृंगार के सुंदर दृश्य दिखाते हैं। हर हर महादेव। देवराज सेव्यमान पावनाग्र पंकजं व्याल यज्ञ सूत्र बिंदु शेखरं कृपाकरं नारदादि योगी वृंद वंदितं दिगंबरं काशिकापुरादिनाथ काल भैरवं भजे। योगी का समूह जिनकी वंदना करे, उस काशी के नाथ काल भैरवं को है नमन। तीनों